अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाह। हम खैबर पख्तूनख्वा के इलाके में आए हैं, कुमराट वैली में। तो ये ऊपर से बारिशों का जो पानी हुआ है, ये उसकी वजह से इस वक्त यहाँ की सूरत हाल है। ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये घर की एक घर की हालत है। इस तरह सैकड़ों घर हैं यहाँ पे। और आप पत्थर देखें, ये घरों के से भी बड़े साइज़ के ये पत्थर हैं। सड़क सारी तबाह हो चुकी थी। ये देखें जी, ये इधर भी सारे पत्थर हैं। ये सैलाब की वजह से सारा घर और लोगों के माल हर चीज़ ख़त्म होगी। ये सैलाब है जी, 15-16 दिन बारिशों की वजह से ये बड़े बड़े पत्थर, कमरों से बड़े पत्थर जो हैं, ये मट्टी के साथ यहाँ नीचे आए हैं। अल्लाह ताला बस माफ़ कर दे। ये ऊपर पहाड़ों से आए हैं और ये बारिश के पानी की वजह से ये सारी तबाही इन्होंने मचा दी यहाँ पे। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। और हम इनके लिए राशन खैमे लेकर आए हैं। अल्लाह ताला कबूल कर ले।